हर हर महादेव, क्या हाल है सबके? खूब सब बढ़िया होंगे। आज हम सुबह थोड़ा लेट उठे हैं और हम जाएंगे सीधा घर पे। आज ऑफ है हमारा। कल हम होटल जाएंगे, बैग वगैरह उठाएंगे, फिर निकलेंगे घर के लिए। तो अब हम चले घर पे। तो माहौल देख रहे हो यहाँ का, रोड इतना बिगड़ा हुआ है। अभी तक इनके रोड कंप्लीट नहीं हो रहे हैं। मेरे ब्लॉग कंप्लीट हो जाते हैं, मेरे रोड कंप्लीट नहीं हो रहे हैं। धूप मस्त है एकदम यार, वाइब वाली धूप आ रही है, वाइब दे रही है वाइब। ये देखो रोड सामने कटिंग भी हुई है। ये देखो कंस्ट्रक्शन, सीधा पिलर स्ट्रेट टू कटरा। ओ भाई ये क्या है? ज्यादा जाम ये काहे को हो गया बदनाम। सो हम घर पहुंच गए हैं और पीछे का व्यू देख लो, सामने त्रिकुटा पर्वत है। देख लिया? अब मेरे को देखो। घर जाएंगे और घर जाके सामने त्रिकुटा पर्वत देख रहे हो कितना सही लग रहा है। जय माता दी। आ गया। हम चलते हैं घर, देन वी विल गो समवेयर एल्स। देखेंगे आगे का। लेट्स डू सम ऑफ रोडिंग मैन। कुछ ऑफ रोडिंग करते हैं। ये क्या है? कहाँ लड़ गए? ये सब हाईवे बन रहा है अभी फिलहाल, ऑफ रोडिंग के लिए बेस्ट है। हैं? क्या? तो क्या फिर ऐसे ऑफ रोडिंग और हिमालय ले लें ऑफ रोडिंग के लिए? बोल तो सही, नहीं लेंगे हम। तभी तो तेरे को बोल रहा था मैं। ये देखो भैया, हेलो। हम पहुंच गए अपने घर वाले मंदिर के पास और मंदिर में माथा टेकते हैं कुछ इस तरीके से। बाइक को टर्न करेंगे ना बिल्कुल ऐसे मंदिर की तरफ। वहाँ से रास्ता है। बढ़िया, ठीक हो? चलो क्या मिलन? कहाँ है? अरुण भैया
ये देखो दोबारा फिर से गोबर इसमें डाल दिया। और हाँ हम लेट हो गए, हमने काम कंटिन्यू नहीं करना है। तो इसके बनेगी खाद। खाद फिर लेके आम के जड़ों में, उस खेत में, कनक में, सब्जियों में, सब में डाल सकते हैं। भैया के होम स्टे, हम चलते हैं भैया के होम स्टे। ओहो ये तो कुछ अलग रास्ते में जाएंगे हम। शक्तिमान थोड़ा सा पेनफुल रहा बट वी सक्सीड। ये डॉग्स किसके हैं? डॉग्स ओह हस्की पहले क्यों नहीं फसकी? शो योर आईज। ये देख इधर देख इधर देख इधर देख, आंखें देख रहे हो इसकी खतरनाक वाली भाई साहब। एक दिस इज होम स्टे। सर आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा यहाँ पे स्टे करके? यार ऐसे क्यों बोल रहे? चलो ये तो आपको कुत्ता ना, आप इन्होंने तंग करना ही था। ऐसे ही सोने में कितना मजा आया। वो तो आपकी रोज की हैबिट है, वो एक हैबिट होती है। ये देखो भाई साहब गुजरात जी, ये ओए गोवा की गाड़ी है। गोवा के गेस्ट आए हुए हैं भाई आज यहाँ पे रहने के लिए। अभी ये वैष्णो देवी के दर्शन करने इनको ड्रॉप करके आए हैं। तो ये हमारा होम स्टे। सुबह की सनलाइट, विटामिन डी की कोई कमी नहीं एक साइड। और ये गेस्ट का इसकी एक आंख इन्फेक्टेड है। नहीं है, ऐसी होती है। नहीं एक ही ऐसी होती है और नहीं होती है। चेक कर, हस्की की अलग अलग होती है, चेक कर। तो ये साथ में नदी अभी खराब है क्योंकि पीछे हाईवे का काम चल रहा है एक्सप्रेस का। तो ये हमारे भैया मालिक कहाँ गए बे? ए मालिक थोड़ी गलती हो गया बे, एक गलती हो गया मालिक गलती हो गया मालिक, पैर फिसल गया मालिक। काम भेजे थे आप हमें एक। वो जो आपने दिया था ना वो हो नहीं पाया। गलती हो गया, कुत्ते की आंख बदल दी मालिक, एक दूसरी हो गई मालिक। अभी हम लोग मुझे पीट रहे हैं मालिक हमको बचा दो, थोड़ा पैसा भेज दीजिए बाकी हम संभाल लेंगे। कुत्ता भी घूर रहा है हमें। अब इसको ये समझ नहीं आ रहा देखे कौन सी आंख से, इस वाली या इस वाली। ओए टाइगर चलो अलग। दिस इज परीक्षित, दिस इज कार्तिक। हाँ अभी तो आया हुए। ट्यूशन में भी तो पेपर होते हैं। किसका है? ओ हस्की गेस्ट है। गोवा नंबर गाड़ी नहीं देख रहा? अबे गोवा नंबर वरना नहीं देख रहा है? हस्की है, ये मिक्स ब्रीड है। भैया कैसा लग रहा है आपको आग सेक के? बड़ा बेकार है ना? तो निकलो यहाँ से, पार्टी गर्म हो रहा है। यार भैया सनलाइट कितनी सही लग रही है पीछे। क्या बात है, सनसेट हो रहा है। यहाँ पे आप आ सकते हो, देखो मस्त एकदम वाइब मिल रही है पूरे होम स्टे में। आग सेक रहे हैं, बॉन फायर लगाया हुआ है सर्दियों के लिए। हाँ यहाँ पे क्या बोलते हैं इसको भैया? बारबेक्यू। ओ यार मैं कल हम चलते हैं सीधा। कहाँ जाएंगे? हाँ वी विल एक्सप्लोर टी मैक्स कैफे, जो कि कहाँ पे भैया? पैंथल में ना? नहीं सॉरी कड़क्याल में। ये रही, हम जाएंगे अंदर। भैया विल खिलाएंगे अस टुडे। भैया क्या खिलाओगे? पनीर मोमोज एंड स्प्रिंग रोल्स आर अवेलेबल। भैया वो तू कौन सा खाएगा? जल्दी था मोमोज। 2 बर्गर जो अच्छा बर्गर है 2 लगाओ, 2 लगाओ स्पाइसी। 3 बर्गर 1 मोमोज पनीर वाले करने हैं। वेज करना भैया, पनीर नहीं, पनीर एक्सेस हो जाता है। स्टीम करने ना? हाँ स्टीम। हाँ 2 कर दो आप, बहुत पैसा है भैया के पास। टी मैक्स 2 प्लेट मोमोज कर देना, ये खत्म हो जाएंगे यहाँ पे। यार अच्छा मतलब ये छोटा है, कंपैटिबल है, पर बहुत परफेक्ट कैफे बनाया बंदे ने।
देख लो, ऊपर काउंटर, अंदर किचन और इसका इनका मेन्यू। ला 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 ला। ओपन एवरीडे 9 to 8। भाई जिसने आना आ जाओ, बड़ा सही है। ये भूत है। ओ लाइट नहीं बोल, ये कौन चला रहा है गाड़ी? गाइस हम ये खाएंगे फ्रूट ड्रिंक्स। ओके, वैसे तो ये ब्रेकफास्ट सीरियल है, बट नो बेब्स, हम ब्रेकफास्ट में नहीं, हम रात में खाएंगे। ये तो वाह, ये तो बड़ा तगड़ा है। That's it. Oh, just put in the dustbin, man. देख लो भाई, डस्टबिन में डालना होता है खाने के बाद, ऐसे नहीं होता है। ओके गाइस, खा के देखते हैं। दूध डालेंगे। ठंडा दूध है, चलेगा ना? दौड़ेगा। गाइस खाओगे? Não se soltarem, né? Vai ficar cada vez mais firme conforme ele vai passando cada madeira ali. बेकार है ना, आप मत खाना। गाइस ये देखो कटरा, वैष्णो देवी, त्रिकुटा पर्वत, जय माता दी। यार अलग ही नज़ारा लग रहा है कटरा का। सुनसान पड़ा हुआ है, वैसे इतना ज़्यादा काम भी नहीं हो रहा है, वैसे भी टाइम 11:30 हो रहे हैं अप्रॉक्स, तो इतना रश तो होगा नहीं वैसे कटरा में। ये देखो शैन बोर्ड कॉफी, स्पिरिचुअल केयर सेंटर, ये होटल्स वगैरह आ गए यहाँ पे। यहाँ पे आपको तो इतने होटल मिलेंगे ना, मत ही पूछो। विल एंटर इन सिटी ऑफ महावैष्णो देवी लाइक कटरा। ऐसी अंधेरी रात हो, चलो साथ में कोई भी हो, अभी तो फिलहाल भैया ही हैं और बॉन फायर हो और नीचे पानी की आवाज़ हो, और चाहिए क्या, है ना? मज़ा है वैसे। डू विजिट आवर होम स्टे एट पमोट कटरा, बहुत मज़ा आएगा गाइस। सो आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपको कल, तब तक के लिए हर हर महादेव। सो ऐसी जगह एंजॉय करने के लिए प्लीज़ कमेंट में बताएं। ये हमारे भैया, बस बॉन फायर का मजा लो यार। जिसको बारबेक्यू करना वो भी हमारे पास सामान ही है देखो, पर हम नहीं करेंगे।